चला के दिखा दूं पहले। ये देखें दोस्तों, ये हब मोटर से आवाज़ आ रही है ऐसे। ये मिला के देखेंगे जो हब मोटर जाम होती है या नहीं होती। जाम होती है तो इसका मतलब है वाइंडिंग सही है इसकी। जाम मोटर ये देखें, ये बहुत जाम चल रही है। अब वोल्टेज चेक करते हैं कंट्रोलर से। एक्सीलेटर दो भाई, ये देखें वोल्टेज बढ़ रहे हैं, इसका मतलब है कंट्रोलर इसका ठीक है। और बैटरी के वोल्टेज भी मैं आपको चेक करवा दूं, और ये वोल्टेज आप देख लें 52 वोल्ट शो हो रहे हैं। अब मोटर की कंटिन्यूटी चेक करेंगे, कौन सी सेंसर ख़राब है या सही है, ये हमने देखना है। ये मैं निकाल लूँ, ये देखें ये निकाल लिया। तो ब्लैक वायर पे हम मीटर की रेड वायर रखेंगे, येलो ग्रीन ब्लू ब्रेक वाली ये। और मीटर को हमने जो है ना बजर पे रखना है। यहाँ पे भी कंटिन्यूटी शो हो रही है। अब तीसरी, यहाँ पे कुछ नहीं शो हो रहा, इसका एक सेंसर फॉल्टी है, यानी कि येलो कलर की वायर वाला।